आज की शुरुआत होती है सुबह 5 बजे उठकर। देन हम वर्कआउट के लिए निकल जाते हैं और आज मैंने 40 फॉल्स लगाए जैसे रेपिटेशन 4 सेट्स में। और घर आकर नहा धोकर बैठ जाते हैं स्क्रिप्ट लिखने। कुछ वीडियो सेव करते हैं ताकि ट्रेन में बोर ना हो और फिर सो जाते हैं थोड़ी देर। उठकर खाना खाते हैं और स्टेशन के लिए निकल जाते हैं। फिर हमारी ट्रेन आती है और हम उसमें बैठ जाते हैं। आज बहुत समय बाद ट्रेन में बैठे हैं। कमेंट में बताइएगा आपको ट्रेन में बैठना कैसा लगता है। बाय।